इस भागदौड़ की ज़िंदगी में थोड़ा रुकिए, सोचिए क्या ये भागदौड़ ज़रूरी है और अगला कदम सोच के लीजिए। तो जब अगला कदम सोच के लेते हैं, तो जब जो आप फोकस करते हैं वो इमीडिएट फोकस करके ग्रास्प कर लेके चेंज होना है, वरना आप इस भाग दौड़ में गुम हो जाओगे। थैंक यू।